श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों बाबा बंदा सिंह जी बहादुर नूं श्रद्धांजलि। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर वालों सिख कौम के महान शहीद जरनैल बाबा बंदा सिंह जी बहादुर की 300 साल शहीदी नूं समर्पित कीर्तन समागम कड़ी गुरदास नंगल विखे 20 मई 2016 नूं करवाया गया। इस विच कीर्तनी जथे ढाडी सिंह अते कवीशरी जथियां वालों बाबा बंदा सिंह जी बहादुर अते होर शहीद सिंघां दी शहीदी इतिहास बारे संगतां नूं जाणू करवाया गया। इस तो इलावा पंजाब दे उप मुख्यमंत्री सरदार सुखबीर सिंह बादल, सुचा सिंह लंगा अते मुख सकत्तर श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने भी शहीद सिंघां नूं श्रद्धांजलि भेट करदिआं सब संगतां नूं उन्हां दे उच्चे आदर्शां तों सेध लैण दी प्रेरणा कीती। इस संबंध में मिति 21 मई 2016 नूं गढ़ी गुरदास नंगल तों महरौली दिल्ली तक जाण लई नगर कीर्तन भी कढ़िया गया जिस विच संगतां हुम हुमा के पहुंचियां। ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਬਹਾਦਰ ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜਿਆ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ 8 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਘੇਰਾ
ਭੁੱਖੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤੇ ਵੀ ਧਰੂ ਕੇ ਖਾ ਲਏ ਕੁਝ ਦਿਨ ਹੋਰ ਜਿਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਪੰਛੀ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਇਸ ਗੜੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦੀ ਤੇ ਉਸ ਪੰਛੀ ਨੂੰ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਖੁੰਡ ਲੈਂਦਾ ਸੀ, ਸਿੰਘ ਕਿਤੇ ਆਪਣਾ ਭੋਜਨ ਨਾ ਬਣਾ ਲੈਣ। ਭਾਈ ਅਰਸ਼ੀ ਜੀ ਨੇ ਬੜਾ ਸੁੰਦਰ ਪ੍ਰਸੰਗ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦਾ ਸੇਵਕ, ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਖੂਨ ਦੀਆਂ ਕਥਾਵਾਂ ਸੁਣਾ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਾ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਰਾਜੇ ਦੇ ਸੱਜ ਧੱਜ ਦੀ ਸਵਾਰੀ, ਕਿਸੇ ਰਾਜੇ ਦਾ ਜਾਹੋ ਜਲਾਲ, ਉਹਦੀ ਸਵਾਰੀ ਉਹਦੇ ਕਾਫਲੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਝੱਲੀ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਇੰਨੀ ਕਿਸੇ ਕਾਫਲੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਅਰਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਜਲੂਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਲੋਹੇ ਦੇ ਪਿੰਜਰੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਹਾਥੀ ਤੇ ਕੌਮ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਦਾ ਪਿੰਜਰਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। 700 ਗੱਡਾ ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦਾ ਐ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਜਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੈਣ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 3000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਿਰ ਨੇਜਿਆਂ ਦੇ ਟੰਗੇ ਹੋਏ, ਪਿੱਛੇ 740 ਸਿੰਘ ਊਠਾਂ ਤੇ ਨੜ ਕੇ ਬੱਧੇ ਹੋਏ ਲੱਤਾਂ ਤੇ ਬਾਹਾਂ, ਪਿੱਛੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਿੱਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਇੱਕ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਨੇ ਟੰਗੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਮੁਗਲਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਇਹ ਅਨੋਖਾ ਜਲੂਸ ਨਿਕਲਦਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿੰਘ ਜਾਪ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਜੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਉਸ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਰਨੈਲ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਹੇ ਦਾ ਸੁਹਾਗਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕੌਮ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਵੀ। ਪਿੱਛੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 700 ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਗੱਡੇ ਭਰੇ ਹੋਏ ਹਨ, 3000 ਸਿਰ ਨੇਜਿਆਂ ਤੇ ਟੰਗਿਆ ਹੋਇਆ, 740 ਸਿੰਘ ਨਰੜ ਕੇ ਜੁੜ ਕੇ ਬੱਧੇ ਹੋਏ। ਜੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਗਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਬਿੱਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਕਿਉਂ ਟੰਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੁਗਲ ਸਿਪਾਹੀ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ, ਬਿੱਲੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਟੰਗੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲੀ ਤੱਕ ਜਿਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਬਿੱਲੀ ਤੱਕ ਵੀ ਜਿਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੁਕਾ ਨਾ ਸਕਿਆ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬਿੱਲੀ ਤੱਕ ਵੀ ਜਿਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ, ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਅੱਜ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ 'ਤੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਅਨੇਕਾਂ ਹੱਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਲੋੜ ਹੈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਤਗੜੇ ਕਰਨ ਦੀ। ਇਹ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਜਿਹਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਕਤਵਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਸੰਸਥਾ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਸਿੱਖ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੁੰਦਾ ਕੌਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕ? ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਜਾਂ ਮਾਸ ਨੂੰ ਜੰਬੂਰਾਂ ਨਾਲ ਨੋਚਿਆ ਗਿਆ, ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਕੱਢ ਕੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ, ਅਫਰੀਨ ਉਸ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਉਹਦੀ ਸੱਜੀ ਅੱਖ ਕੱਢੀ ਗਈ, ਸੱਜੀ ਬਾਂਹ ਵੱਢੀ ਗਈ, ਸੱਜੀ ਲੱਤ ਵੱਢੀ ਗਈ, ਮਗਰੋਂ ਉਹਦੀ ਖੱਬੀ ਅੱਖ, ਖੱਬੀ ਬਾਂਹ, ਖੱਬੀ ਲੱਤ, ਜੰਬੂਰਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਨੋਚਿਆ ਗਿਆ। ਅਫਰੀਨ ਬਾਬਾ ਬਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਕੋਲ, ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਸਿੱਖ ਆਇਆ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਅਫਰੀਨ ਬਹਾਦਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਅਫਰੀਨ ਉਸ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਮਾਲ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਐ ਬਹਾਦਰ ਉਹ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ, ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕੁਝ ਮਤਭੇਦ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਪਰ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਦਾ ਜਮੂਰਾਂ ਨਾਲ ਮਾਸ ਨੋਚਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿੱਦਾਂ ਉਸ ਬਹਾਦਰ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਖੱਬੀ ਲੱਤ, ਖੱਬੀ ਬਾਂਹ, ਖੱਬੀ ਅੱਖ ਕੱਢੀ ਗਈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੱਜੀ ਅੱਖ, ਖੱਬੀ ਸੱਜੀ ਬਾਂਹ, ਸੱਜੀ ਲੱਤ ਵੱਢੀ ਗਈ, ਜੰਗੂਰਾਂ ਨਾਲ ਮਾਸ ਨੋਚਿਆ ਗਿਆ, ਨੁੱਚੜਦਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਜੈਸੇ ਨੂੰ ਜਲਾਦ ਨੇ ਛੁਰਾ ਮਾਰਿਆ, ਦਿਲ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਘੁਮਾਇਆ ਛੁਰੇ ਨੂੰ, ਲਹੂ ਨਾਲ ਨੁੱਚੜਦਾ ਹੋਇਆ ਦਿਲ ਉਸ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਅਫਰੀਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਖਿਆ ਐ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਉਹਦੇ ਰਿਣੀ ਰਹਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਵਾ ਚੱਲਿਆ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਮੂੰਹ ਚ ਪਾ ਕੇ, ਐ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਅੱਜ ਪੰਥ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੈ। ਭਾਈ ਤਾਰੂ ਸਿੰਘ ਨੇ ਖੋਪੜ ਲਵਾ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਮੋੜ ਵੀ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤਾਰੂ ਸਿੰਘ ਲੋਕ ਆਂਦੇ ਨੇ ਕੇਸ ਕਟਵਾ ਲਾ,
केस कटवा के फिर जाके केस रख ली। तारू सिंह आखन लगा अज कौम की जिम्मेवारी मेरे ते है। भाई मती दास ने आख्या कौम की जिम्मेवारी मणि सिंह ने बंद बंद कटवाया, अज खालसा जी जिम्मेवारी साढ़े ते है। जिन्हों का दिन मना रहे वो तो जिम्मेवारी लगा गए अपनी, पर अज साढ़े ते जिम्मेवारी है खालसा पंथ की। जिन्हों कोई गल नहीं आती वो श्रोमणी कमेटी से हमले करता। अज आप सारे बाबा बंदा सिंह बहादुर जी 300 साल शहीदी दिवस मनाने वास्ते इकट्ठे हुए हैं, श्रद्धांजलि भेंट करने वास्ते इकट्ठे हुए हैं। मैं तो पहले लगा साहब ने ते बाकी बुलारिया ने बाबा बंदा सिंह बहादुर जी की जीवनी बारे दसिया किवें उन्होंने सिख राज कायम किया, किवें जम्मू च जन्म होने के बाद किवें वह बैरागी बने, किवें हजूर साहब गए, किवें दशमेश पिता जी ने हुक्म बनाई उतों चले, किवें उन्होंने साहबजादों का बदला लिता, किवें उन्होंने अपना राज कायम किया, गरीब किसानों नूं उन्होंने मालकी के हक उत्ते अपने नाम से सिक्का नहीं चलाया पर गुरु साहब के नाम से सिक्का चलाया, तो किवें उन्होंने जुलम के खिलाफ लड़ाई लड़ी, गरीबों की बाह फड़ी। आ एक ऐसी पूरी जीवनी उन्हां दी है जिन्हों सारी कौम नूं उन जीवनी तो सीखने की लोड़ है। आप शराबतियां बनाने हैं इहदा मकसद की है? मकसद आ ही है अपने जिहड़े नवीं पीढ़ी है जिन्हों इस शताब्दियां ते आउंदी है जो भाषण सुनती है जो बुलारे इतिहास दसते हैं उन्होंने पता लग जाता कि सिख कौम कि बहादुर कौम है। अपने बुजुर्गों ने अपने जरनैलों ने अपने गुरु साहबान ने कि अपन रस्ता दिता है तो कितने अपन पहुंचना। अच आप सारे इकट्ठे हुए हैं नगर कीर्तन कल तो इतों रवाना होगा, मैं लगता अगले महीने 28-30 तारीख तक दिल्ली उत्थे नगर कीर्तन पहुंचना। कुतुब मीनार जिथे जिस जगह से बाबा बंदा सिंह बहादुर जी को शहीद किया गया सी उस जगह से असी बहुत वड्डा असी यादगार बनाने लगे हैं पंजाब सरकार उस जगह से उस कुतुब मीनार जगह से देश के प्रधानमंत्री भी उत्थे होंगे उद्घाटन करने वास्ते। तो मैं सारे आई बेनती करता कि आप जो भी कोई समागम होए जो भी अपनी शताब्दियां आन अपने बच्चों को जरूर लेके आओ, अपनी नवी पीढ़ी यंग पीढ़ी में जरूर उत्थे लेके आओ क्योंकि आई समागम है आई शताब्दियां जो अपने नौजवान पीढ़ी उत्थे आऊगी तो अपने आप ही अपनी कौम की हिस्ट्री उन्हें पता लगेगी क्योंकि जे अपनी जवानी तगड़ी है अपना भविष्य बहुत तगड़ा है। इस करके सारी जिम्मेवारी अपनी सारी कौम पर है कि मैं इन्ना कह सकता अपनी कौम बहादुर कौम है, तकड़ी कौम है, मेहनती कौम है, इस कौम का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतह। श्री गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी में मेरे भैनों से भरावो हिमाचल को नमस्कार है। तुसी शहीदों की धरती से अज बाबा बंदा सिंह बहादुर उन्होंने साथियों ने 300 साल गुजरन के बाद अच्छ श्रद्धा के पुल भेंट कर आए हो। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान सर अवतार सिंह होरां ने मेरी ड्यूटी लाई है कि मैं थोड़िया सारिया संगतों का धन्यवाद करा। सर सुखबीर सिंह जी बादल प्रधान श्रोमणी अकाली दल के उप मुख्यमंत्री पंजाब उन्होंने जी आया कह तो याद रखिए कि 1710 के बाबा बंदा सिंह बहादुर आए
गुरु गोबिंद सिंह साहब की शहादत दो साल बाद ही एक सिख राज स्थापित होया। 6 साल सिख राज बने इतने तो यह धरती माण हासिल है कि जिते बाबा बंदा सिंह बहादुर इस गढ़ी में कैद है तो उन्होंने 724 साथियों किसी एक बंदे की ईद न मनी जो उन्होंने लैके जाया गया। श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी ने यह एक समागम आयोजित किया। इस तो बिना कल सवेर तो एक नगर कीर्तन कह इतने मैं जुलूस की परिभाषा एक सिंह साहब दस रहे थे कल इतों शुरू होगा तो इसकी रवानगी वक्र के पड़ाव से रुकते हुए 30 तरीक को यह मजनू तिले तो होंगी हुई मैरोली होगी। उत्थे भी बड़ा वाला प्रोग्राम लिखा गया जिथे कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी खुद आएंगे तो श्रद्धा के कोल इस महान शहीद को अर्पण करेंगे। पिछले 3 घंटिया तो इतने ढाडी सिंह वारा गाने वाले कविता गाने वाले ने अपने अपने विचार दसे ने उस महान शहीद की कुर्बानियों को याद किया है। ये धरती इन्नी महान है जिते ये महान शहीद आके रहे हो चप्पन छड़ी लड़ाई देख लो कौम उ जिंदा रहिंदियां ने जेडे अपने शहीदों को याद कर दिया ने। गुरबाणी च कहानियां दबाणियां पुत सपुत करे असी पुत सपुतियां जेडे उन्होंने यादों याद करते पे हाँ। मन बड़ी खुशी है सारी गल की कि तुम सवेर की इन्नी गर्मी च बैठे हुए हो बड़ी दुनिया आई है कोई लंगर के पास चले गए हैं। मैं होर बड़ी खुशी इस गल की पंथ के महान जरनैल मैं जरनैल इस करके कहना कि जिन्होंने सर सुखबीर सिंह बादल नेड़े होकर वेख्या है उन्होंने उन्होंने गुणों का पतला है उन्होंने समझ आ सकती है। जे तुम असल गल वेखनी हो अज तो 3 महीनों बाद अमृतसर आया जे तो दरबार साहब का आला दुआला वेख्या जे तुम फिर पता लगेगा कि सरकार तो सोच की है इन्हों की सोच की है दरबार साहब की खूबसूरती को किवें चार चंद लाए जा रहे हैं। असी कई मीटिंगां जो प्रधान साहब श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी तो मैं इन बैठते हैं तो सूँ कई गलों में समझ आती है कि इन्हों मन में सिखी की तड़प है सिख इतिहास की कितनी वेरता है। पिछले जो मैं दस रहे थे कि कोई 4 दिन पहले की गल है साड़ी एक मीटिंग दे कि 1 नवंबर 50 साल हो जाएंगे इस पंजाब बनया पंजाबी सूबे में बनया असी वो भी बड़े जोर शोर नाल मनाउणा है। तो उस तो अलावा दसवें पातशाह की 350 साल 7 जनवरी को हो रही है वो भी बड़े जोर शोर नाल मनावांगे। मैं बहुता समा नहीं लाना एक ही बेनती करनी है आज का यह समागम श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी प्रधान साहब के आदेश नाल रचा हुआ है तो इस तो अलावा कल सवेर तो इतों नगर कीर्तन चलना है जिहड़ा पंजाब की वखरी वखरी थावां तो होंदा होया 7 थावां के पड़ावों तो बाद हरियाणा दाखिल होगा हरियाणा तो बाद दिल्ली होएगा पहला मजनू का किला तो मजनू किले तो बाद महरौली जाके समाप्ति होएगी। मैं थोड़े सारे का बड़ा धन्यवाद करता कि तू शहीदा की मान धरती तो बारों बारों चल के आए हो। मेरा खास धन्यवाद है सरसुचा सिंह नगाह का इतों के MLA साहब श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के मैंबर बुजुर्ग मेरे भैणों के भराओ जेडे आप चल के आए हो तो इस समागम शामिल हुए हो। मैं इन्होंने शब्दों सर सुखबीर सिंह बादल का बहुत बहुत धन्यवाद करना कि तुम अपने बड़े रुझेवे कढ़ के इस समा इतने आके दिता है। इन्होंने शब्दों मैं आग्या दो वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह। अपनिया गड्डिया सवार हो जाए सारिया संतों को बेनती है महान से पवित्र दिन है नाम वाहेगुरु सत नाम वाहेगुरु सत नाम वाहेगुरु।